इन बाइकों को गलती से भी मोटो जीपी रेस में मत ले जाना, नहीं तो रेस शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगी। तो नंबर 3 पर आती है सुजुकी हायाबुसा और इस बाइक की टॉप स्पीड 320 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 2 पर आती है ZX 10R और ये बाइक किसी भी बाइक को सेकेंडों में पीछे कर सकती है, क्योंकि इस बाइक की टॉप स्पीड 325 किलोमीटर पर आवर होती है। नंबर 1 पर आती है कावासाकी निंजा H2R और ये बाइक सभी बाइकों का नाजायज बाप है, क्योंकि इस बाइक की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर पर आवर होती है। निंजा सपोर्टर लाइक सब्सक्राइब